मिली जाने वाली पुण्य आत्मा की आइए। मैं तो हवा हूँ किस तरह पहरे लगाओगे। मैं तो हवा हूँ किस तरह पहरे लगाओगे। जो भी हमारे श्याम जी से प्रेम करता था सच्चे दिल से, सभी मेरे साथ में मिलके गाइएगा के गम क्यों किसी गरीब का, गम क्यों किसी गरीब का, हंसते हो देख गए। क्यों किसी
बहुत कुछ लिखा है, लेकिन माँ के लिए तो दुनिया में बहुत कुछ लिखा है, लेकिन पिता के लिए बहुत ही कम लिखा है। तो मैं दो लाइन पिता के लिए गाना चाहूंगी। शांत समंदर पार से गुड़िया के मकान से, देखो एक पिता ही ऐसा शख्स है कि वो अपनी औलाद को खुद से ज्यादा कामयाबी पर देखना चाहता है। तो उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना, तहरीर ऊंची है